गाइस 3 HP का LG का एक कंप्रेसर तैयार कर दिया है। दिखा देता हूँ आपको। LG देखिए, ये देखिए LG हर जगह लिखा हुआ है। देखिए LG का कंप्रेसर है 3 HP का। ओवरव्यू दे रहा हूँ। इसके साथ आपको मिल जाएगा, इसका फैन भी मिल जाएगा और फिल्टर भी मिल जाएगा। अब इसका सक्शन चेक कराता हूँ आपको। ये देखिए, ये देखिए मैंने अब ये हाथ लगाया है और ये देखिए फुली टाइट हो चुकी है। ये देखिए साउंड सुनिए, बहुत प्यारा है। अगर इंटरेस्टेड है नंबर डिस्प्ले कर दूंगा एज यूजुअल, कॉल कर सकते हैं, क्वेरी कर सकते हैं। टोटली ओरिजिनल पीस है, ओरिजिनल क्रैंक है इसके अंदर, ओरिजिनल पिस्टन सब कुछ ओरिजिनल है, कोई रिपेयर्ड नहीं है। ये क्वेरी है, कॉल कर सकते हैं, मैं नंबर डिस्प्ले कर दूंगा।